हाय गाइस, कैसे हो आप सब लोग। तो गाइस आज एप्सन का प्रिंटर आया है रिपेयरिंग होने के लिए L3110। तो गाइस इसका पिकअप रबर ख़राब हो चुका है, तो इसी को चेंज कर रहे हैं। वीडियो में आगे तक बने रहिए गाइस, और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।